तो ये आखिरी आ गया इस लाइन में। ये है कौन सा, ये MH कैटल। MH कैटल के पास ये 2 गहने MH कैटल। ये क्रॉस में है। ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत चीज़ें गोलिस्तानी में देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त। ये भी देखें और ये भी देखें। चलें जी आगे चलें। ये पूरा व्यू है, यहाँ से वहाँ तक हमने पूरा विज़िट किया है। पहले अंधेरे में किया था, गलती हो गई, अब लाइट जली है, वीडियो और बनानी पड़ेगी दोबारा।